अच्छा, थोड़ी-सी तवज्जो करने पे मुझे अंदाज़ा हुआ है कि जो मेरी थोड़ी-सी फॉलोअरशिप है ना, उसमें मेजॉरिटी डॉक्टर्स की है। तो आज की वीडियो सेव कर लें, मैं आपको टिप्स बताऊँगा ऑस्कल्टेशन ऑफ लंग फील्ड्स के। देखें, छोटी वीडियो होगी तो जस्ट टिप्स ही बताऊँगा। मेरा प्लान है इंशाल्लाह कि सीटी, एक्स-रे, ऑस्कल्टेशन, एबीजीज़, पीएफटीज़ और कॉमन डिजीज़ेज़, इनके ऊपर ना लॉन्ग वीडियोज़ बना के यूट्यूब पे अपलोड करूँगा इंशाल्लाह। ईद के बाद का प्लान है। अच्छा, अभी आपने बेसिक चीज़ों को, ये आप आज की वीडियो सुन लेंगे तो बेसिक स्टेप्स कवर हो जाएंगे। सबसे पहला, आपने लंग की नॉर्मल एनाटमी को जो है हमारी, उसको माइंड में रखना है। ये आपको पिक्चर सामने मैंने शो करवा दी है। आपने क्या देखना है कि देखें, इस पे ज़्यादातर लंग्स जो हैं वो पोस्टीरियरली पड़े हैं, तो पोस्टीरियर ऑस्कल्टेशन मोस्ट कॉमनली लंग्स में की जाती है। तो दो चीज़ें जहन में रखें ऑस्कल्टेशन से पहले। सबसे पहले कि आपने देखना है कि जब आपने स्ट्रेथ लगाई है चेस्ट के साथ, तो आपको साउंड्स आ रही हैं या नहीं आ रही। दो ही सिनेरियो हो सकते हैं, या कम या एब्सेंट ब्रेथ साउंड्स, या फिर आपको ब्रेथ साउंड्स आ रही हैं। तो अगर तो एब्सेंट या रिड्यूस ब्रेथ साउंड्स हैं तो उसकी डीडीज़ तो अलग हो जाएंगी, जिसमें आपके प्लूरल एफियन, नीमोथोरेक्स, एम्फाइजीमा, बुल्ला या मैस या फील्ड कैविटी, कोलैप्स वगैरह के साथ भी हो सकता है। तो ये चीज़ें आपको रिड्यूस या एब्सेंट ब्रेथ साउंड्स देंगी। अगर आपको ब्रेथ साउंड्स आ रही हैं तो आपने दो चीज़ों पर तवज्जो देनी है, या वो रोंकाए होंगे या वो क्रेप्ट्स होंगे। अब देखिए, रोंकाए मोनोफोनिक हैं, पॉलीफोनिक हैं, वो जब हम डिटेल वीडियो बनाएंगे तो उसमें बात करेंगे। आपने देखना है कि सीटियों की आवाज़ें आ रही हैं कि नहीं आ रही हैं तो आपके पास डीडीज़ बन जाएंगे। एस्थमा, सीओपीडी, ब्रोंकिक्टेसिस, कार्डिक एस्थमा और कुछ पल्मोनरी एम्बोलिज्म इनके साथ हो सकता है। अगर आपको क्रेप्ट्स आ रहे हैं तो अब इस झंझट में पड़े बगैर कि जी वो फाइन क्रेप्ट्स हैं या कोर्स क्रेप्ट्स हैं, आपने देखना है क्रेप्ट्स हैं कि नहीं हैं। क्रेप्ट्स कैसे पता लगते हैं? खरखराहट की आवाज़ आती है आपको चेस्ट के अंदर। अब उसका ट्रिक, ईजीएस्ट ट्रिक आपको बताता हूँ कि फाइन और कोर्स में कैसे आप डिफ्रेंशिएट करेंगे। आपने क्या करना है कि आपने ऑस्कल्टेट किया, क्रेप्ट्स को आपने आइडेंटिफाई किया। अब आपने ये देखना है कि कफ़ करवाएं पेशेंट को। जब आपने कफ़ करवाई, अगर उसके बाद कफ़िंग के बाद पेशेंट का जो करैक्टर है क्रेप्ट्स का वो चेंज हो गया है तो वो कोर्स क्रेप्ट्स हैं। कोर्स क्रेप्ट्स की मोस्ट कॉमन डीडी आपके पास ब्रोंकिक्टेसिस है। अगर करैक्टर चेंज नहीं हो रहा तो आपके पास दो डीडीज़ मोस्ट कॉमन है, जिसमें आईएलडी, लंग फाइब्रोसिस और पल्मोनरी एडीमा। तो उम्मीद है कि बेसिक्स आपको समझ आ गई होंगी। इंशाल्लाह फर्दर हम इसके ऊपर काम करेंगे, और कोई और क्वेश्चन हो तो ज़रूर उसका ना कमेंट में बताइएगा।